आज मैं आपको बताऊंगी अपने फेवरेट ओरिफ्लेम स्किन केयर प्रोडक्ट्स के बारे में। सबसे पहले आता है इनका प्यूरिफाइंग टोनर, जो कि आपकी स्किन को क्लीन कर देता है, कोई भी मेकअप वगैरह हो तो उसको रिमूव कर देता है। उसके बाद आता है इनका प्यूरिफाइंग जेल वॉश, जो कि रिमेनिंग इम्प्योरिटीज और डर्ट को रिमूव कर देता है आपकी स्किन से, और आपकी स्किन और ज्यादा क्लीन और प्यूरिफाई हो जाती है। उसके बाद आता है इनका प्यूरिफाइंग 2-in-1 मास्क एंड स्क्रब। आप इसको एज अ मास्क अप्लाई करें, जब ये ड्राई हो जाए तो इसको वॉश करें, एज अ स्क्रब एक्ट करेगा। लास्टली आता है इनका मैटिफाइंग फेस लोशन, जो कि बहुत अच्छे से हाइड्रेट और मॉइस्चराइज कर देता है आपकी स्किन को। तो डू ट्राई दीज प्रोडक्ट्स आउट एंड give me all your love now.